हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करते हैं आप लोग जहाँ भी होंगे, जैसे भी होंगे, आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे और मजे से होंगे। दोस्तों, शुरू करते हैं हम लोग आज का अपना सेशन जो है नंबर सिस्टम में हम लोगों ने आज तक की चीज़ों को कवर कर लिया है, जो कि हमारा अगला पार्ट है क्वेश्चन बेस्ड ऑन यूनिट डिजिट। इसका हमने पहला भाग आपको करा दिया है, जो कि आपके डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसमें दिया हुआ है। जो भी स्टूडेंट नए हैं वो लोग वीडियो को जरूर देखें। जब आप लोग पिछली वीडियो को देखेंगे तभी आप लोगों को अगली वीडियो समझ में आएगी। चलते हैं हम लोग आज के अपने अगले सेशन पे। जैसे कि हमारा ये जो क्वेश्चन इस पे जो हमारा क्वेश्चन इससे पूछा जाएगा वो क्वेश्चन कैसे होंगे। जैसा कि आपको यहाँ पे कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं, जैसे पावर के फॉर्म में क्वेश्चन दिया गया, यानी घात के रूप में संख्याएं दी गई रहेंगी। जैसे बहुत सारी संख्याएं दी गई। इससे पहले हमने आपको पढ़ाया था कि कोई भी संख्या मतलब सिंपल संख्या दी गई थी जिसका पावर 1 था, ठीक है। बहुत सारी संख्याओं का मल्टीप्लिकेशन था। उसने पूछा था कि यूनिट डिजिट के स्थान पे क्या आएगा। अब उसने क्या किया कि उन्हीं संख्याओं के ऊपर घात को बढ़ा दिया, यहाँ पे घात लगा दिया, यहाँ पे घात लगा दिया, यहाँ पे घात लगा के मल्टीप्लाई कर दिया। इसने क्या किया, संख्याओं को और ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड कर दिया और पूछा कि बताइए यूनिट प्लेस पे क्या वैल्यू आएगी। दोस्तों, डरने की घबराने की कोई जरूरत नहीं है, बने रहिए आप हमारे साथ और देखते हैं तो कैसे हम लोग चुटकियों में सॉल्व करते हैं, ठीक है। हम लोग दोनों तरीका सीखेंगे, एक जो फॉर्मुला बेस्ड होता है वो, और एक जो शॉर्ट ट्रिक। पहला जो क्वेश्चन है उसको सॉल्व करने से पहले हम आप लोगों को कुछ चीजें बताना चाहते हैं। जैसे कि हमने पिछली भी क्लासेस में बताया था कि अगर संख्याओं का हम लोग गुणा करते हैं, अगर उसके इकाई के स्थान पे 0 है तो क्या आता है, 0। अगर उसके इकाई के स्थान पे 2 और 5 का मल्टीप्लीकेशन हुआ है तो भी क्या आएगा, 0। अगर इकाई के स्थान पे 6 एंड 5 का मल्टीप्लीकेशन हुआ है तब भी 0 आएगा। 5 एंड 4 का है तब भी 0 आएगा। 5 एंड 8 का है तब भी 0 आना ही आना है, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं यहाँ पे हमको बड़ी संख्याएं दी गई हैं। हम और भी बड़ी संख्याएं आपको एग्जाम्पल के तौर पे कराएंगे, लेकिन पहले हम इसको समझते हैं कैसे इसको सॉल्व करना है। तो सबसे पहले हम आप लोगों को कुछ चीजें बताते हैं। जैसे कोई किसी भी संख्या को, कोई भी संख्या जिसके इकाई का अंक 0 हो, कोई भी संख्या दी रहे, जैसे यहाँ पे मान लीजिए ये है 160, इसके ऊपर कितना भी घात हो, कितना भी बड़ा घात हो, चाहे मान लो यहाँ पे 2000, 50, 60, इतना बड़ा घात है, ठीक है, 20,506 घात है इस संख्या के ऊपर, तो बताइए इसके यूनिट प्लेस की वैल्यू क्या होगी। इस चीज को आप लोग याद करते चलिएगा और लिखते हुए चलिएगा, क्लियर है, नोट्स करते हुए चलिएगा। तो यहाँ पे हम जैसे मान लीजिए पहला रूल नंबर 1 करके आप कर लीजिए, ठीक है। अगर किसी संख्या के अंक के लास्ट में 0 हो, अगर किसी संख्या के अंक के लास्ट में 0 हो तो हम क्या करेंगे, उस संख्या का हमें कौन सा अंक आएगा, उस संख्या का रिजल्ट क्या होगा, उस संख्या में हमेशा क्या आता है, 0 आएगा। क्या आएगा, 0 आएगा। दोस्तों, आपको घात का मतलब पता है ना, घात का मतलब क्या होता है। घात का मतलब सिंपल सा होता है कि वह संख्या उतनी बार लिखी गई है। जैसे अगर यहाँ पे 2 है, 2 के ऊपर 6 घात लिखा हुआ है, ऐसा नहीं कि 2 के ऊपर 6 में करना है, नहीं, ये जो 2 है ये कितनी बार लिखा गया है, 6 बार लिखा गया है, यानी कि 6 टाइम लिखा गया है। 2 इंटू 2 इंटू 2 इंटू 2 इंटू 2 इंटू 2, कितने टाइम लिखा गया है, 6 टाइम लिखा हुआ है। यानी 2 के ऊपर जितना पावर है उतनी बार यहाँ पे क्या किया गया है, 2 को लिखा हुआ है। यानी कि सेम चीज अगर हम यहाँ पे अप्लाई करें तो हम देखेंगे यहाँ पे जो हमारा 0 है, यानी कि 0 का मल्टीप्लीकेशन कितनी बार हुआ होगा, इतनी बार हुआ होगा, यानी कि 20,506 टाइम्स क्या हुआ होगा, इसका मल्टीप्लीकेशन हुआ होगा। यानी कि 1760 का मल्टीप्लीकेशन 1760 गुणे 1760 गुणे डैश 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 ऐसे ही 20,506 बार हुआ होगा। जहां भी हम देखेंगे 0 तो लास्ट में क्या आएगा, 0। क्लियर है, समझ में आ गया, रूल नंबर 1 क्लियर हो गया, रूल नंबर 1 क्लियर हो गया, समझ गए। किसी भी संख्या के अंत में अगर 0 है तो कितना भी पावर दिया रहे तो आंसर क्या आएगा, 0। क्लियर है। अब दूसरे रूल की बात करते हैं, रूल नंबर 2। अगर किसी संख्या के लास्ट में 1 रहे, अगर किसी संख्या के लास्ट में क्या रहे, 1 रहे, अगर किसी संख्या के लास्ट में 1 रहे तो क्या आएगा, वही आएगा, 1 ही आएगा। किसी संख्या के लास्ट में 1 दिया रहे तो आंसर क्या आएगा, 1 आएगा। जैसे 561 मान लीजिए हमारे पास 20 घात है, 561 दिया, 561 पे 20 घात है, तो बताइए आंसर क्या आएगा। दोस्तों, यहाँ पे 0 देख के ये मत समझिएगा कि 0 हो जाएगा, नहीं, क्योंकि ये जो 561 है वो कितनी बार लिखा गया है, 20 बार लिखा गया है। 561 कितनी बार लिखा गया है, 20 बार लिखा गया है, ठीक है। तो एक का गुणा हम कितनी बार भी कर लें, एक का गुणा कितनी भी बार करें एक ही आएगा, क्योंकि देखिए 1 इंटू 1 इंटू 1 इंटू 1 इंटू 1 कितनी बार भी करेंगे तो क्या आएगा, 1 ही आएगा। दोस्तों, दूसरा रूल यही कहता है कि अगर किसी संख्या के लास्ट में 1 रहे और उसके ऊपर कोई भी घात रहे तो उसका यूनिट डिजिट कितना होगा, 1 होगा। रूल नंबर 2 क्लियर है। अब रूल नंबर 3 समझ, 3 की बात करें। रूल नंबर 3 हमारा कहता है कि अगर किसी संख्या के अंत में 5 हो, अगर किसी संख्या के अंत में 5 दिया रहे, किसी संख्या के लास्ट यूनिट क्या रहे, 5 रहे, तो उसका भी हमारा आंसर क्या आता है, 5 ही आएगा। क्यों आएगा, समझ लीजिए आप लोग नोट करते हुए चलिएगा, ठीक है। वीडियो को आप लोग पॉज कर लीजिए और उसका नोट्स आप लोग बनाते हुए चलिए, ताकि बहुत ही करना होगा तो आप लोग अपनी नोट्स खोल करके देख सकते हैं। यहाँ पे हम आपको केवल चीज़ों को जल्दी जल्दी कराने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि वीडियो लंबी हो जाती है, ठीक है। क्योंकि जो ऑफलाइन क्लासेस होती हैं वहाँ पे तो खैर ठीक है, कोई बात नहीं, लेकिन ऑनलाइन क्लास में क्या होता है, डेटा का भी हमें कुछ ना कुछ इशू रह जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, 5 है, 5 का मल्टीप्लीकेशन हम कितनी भी बार करें, 5 के गुणा कितनी भी बार करें तो वही संख्या आती है। जैसे 5 गुणा हम करते हैं 1 2 3, जैसे आप मान लीजिए 5 10 बार है, 5 पे कितना घात है, 10 घात है, तो 5 गुणा कितनी बार करेंगे, 10 बार करेंगे। तो 5 के गुणा कितनी भी बार करेंगे, 5 है। जैसे 5 इंटू 5 कितना होगा, 25, लास्ट में कितना आएगा, 5, फिर 5 का मल्टीप्लाई होगा, कितना आएगा, 5, यानी कि 5 ही 5 में मल्टीप्लाई होता रहेगा और वही संख्या रिपीट होती रहेगी। तो जब भी किसी संख्या के लास्ट में 5 आए तो उसका आंसर क्या हो जाएगा, 5 हो जाएगा। क्लियर है। इसी प्रकार से अगली जो संख्या वो हमारी 6 है,
अगर कोई संख्या दी हुई है जिसके अंत में क्या है 6 है और उसके ऊपर कितना भी घात रहे तो क्या आने वाला है 6 ही आएगा। क्या आएगा 6 आएगा। क्या आएगा 6 आएगा। क्लियर है। कोई भी संख्या दी रहे और उसके ऊपर कितना भी बड़ा घात दिया रहे, सॉरी अगर वो संख्या 6 दी रहे और उसके ऊपर कितना भी बड़ा घात दिया रहे तो क्या आना है 6 आना है। यहाँ तक का चीजें क्लियर है। तो एक छोटा सा शॉर्ट नोट्स लिख लीजिए कि अगर किसी संख्या के अंत में, अगर किसी संख्या के अंत में, ठीक है, अगर किसी संख्या के अंत में 0, 1, 5 या 6 आता है, अगर किसी संख्या के अंत में यूनिट प्लेस पे 0, 1, 5 और 6 आता है तो उसका आंसर क्या रहता है यूनिट डिजिट पे 6 का क्या होगा 6 का 6 होगा, 5 का 5 होगा, 1 का 1 होगा एंड 0 का 0 होगा। ठीक है। यूनिट प्लेस पे कोई भी वैल्यू दी रहे इनमें से तो जो वैल्यू दी रहेगी वही वैल्यू हमारी क्या हो जाएगी उसके आंसर हो जाएगी। क्लियर है। यहाँ तक कोई दिक्कत। चलिए उम्मीद करते हैं ये चीजें आपको क्लियर हो गई होंगी। अब हम लोग बढ़ते हैं अपने सवाल की तरफ। ठीक है। जो रिमेनिंग पार्ट हमारे बचे जैसे 0 हो गया, 1 हो गया, 5 हो गया, 6 हो गया, इसके अलावा जो संख्याएं बची 9 तक की जो भी संख्याएं बची उनके लिए हमारे पास कुछ रूल होते हैं। उस रूल के आधार पर हम उसको सॉल्व करते हैं। ठीक है। यहाँ पर हम आपको रूल बताएंगे जरूर, लेकिन चीज़ों जब हम प्रैक्टिस करेंगे ना तो हम लोग शॉर्ट ट्रिक भी अप्लाई करेंगे। ठीक है। लेकिन यहाँ पे हम लोग रूल को जरा सा फॉलो करेंगे। सबसे पहला जो हमारा इसका रूल लिख लेते हैं। इसका रूल क्या है, अगर लास्ट डिजिट जो हमारा रहे, लास्ट डिजिट क्या रहे 2, 3, 4, 7, 8 एंड 9। जैसा कि किसी संख्या के लास्ट में अगर हमारा 2, 3, 4, 7, 8, 9 दिया रहा है तो हम लोग क्या करेंगे इसके लिए। तो इसके लिए हमारा एक छोटा सा रूल है, जो भी संख्या हमारी दी गई रहती है, जो भी संख्या हमारी दी गई रहती है उसके लास्ट में हम चेक करते हैं। ये चीज़ें आपको हम बता चुके हैं कन्फर्म है। अब हमें अगर लास्ट में कोई भी संख्या ये रहे, ऊपर क्या है घात में क्या है उससे हमें मतलब नहीं है। सबसे पहले हम देखेंगे कि लास्ट में क्या है, जो हमारा बेस वैल्यू है। ठीक है। जो हमारा बेस है उसमें हम देखेंगे कि क्या है यूनिट के स्थान पे। आपको बेस तो पता होगा। जैसे मान लीजिए कोई संख्या है, ये क्या है कोई संख्या है, तो इसके ऊपर जो चीज़ें हम लिखते हैं, इसके ऊपर जो चीज़ें लिखते हैं उसको हम बोलते हैं घात। क्या बोलते हैं घात। इसके ऊपर जो चीज़ लिखते हैं उसको क्या बोलते हैं घात। और जिसके ऊपर लिखते हैं उसको क्या बोलते हैं, इसको क्या बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे बेस वैल्यू। क्या बोलेंगे बेस वैल्यू बोलेंगे, क्योंकि इसी बेस वैल्यू पे हमने क्या किया है घात लगा दिया है। जैसे ये हो गया हमारा 2, तो 2 क्या हो गया हमारा बेस हो गया, बेस के ऊपर हम क्या कर दिए कोई घात लिख दिए। ठीक है। तो इसको क्या बोलेंगे घात। तो घात का मतलब जो संख्या बेस हमारा उतनी बार है, 2 कितनी बार है 4 बार है, तो उसको हम शॉर्ट करने के लिए क्या लिख दिए घात लिख दिए। ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या करना है सॉल्व करना है। सॉल्व करने के लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले जो हमारे पावर दिया होगा क्या होगा, जो हमारा पावर दिया होगा सबसे पहले हम क्या करेंगे, पहला स्टेप में हम क्या करेंगे, पहला स्टेप में हम क्या करेंगे कि जो भी हमको संख्या दी गई रहेगी घात के रूप में, उस घात में से 1 हम घटा लेंगे। सबसे पहले हम क्या करेंगे 1, सबसे पहले हम क्या करेंगे घात में से 1 घटा लेंगे। रिड्यूस 1 इन पावर। ठीक है। सबसे पहले हम क्या करेंगे घात में से 1 घटा लेंगे, घात में से 1 घटा लेंगे। उसके बाद सेकंड स्टेप में क्या करेंगे, सेकंड स्टेप में क्या करेंगे, हमारा पावर आया है यानी कि जो घटाने के बाद पावर आएगा उसमें हम 4 से भाग देंगे। 4 से भाग देने के बाद 4 से जब हम भाग देंगे तो उसमें कुछ शेष बचेगा, उसमें कुछ रिमाइंडर बचेगा, कुछ शेष बचेगा। अब उस शेष में हम क्या करेंगे, पहले हम भाग देंगे, यानी कि हम भाग देंगे पहले क्या करेंगे किसी संख्या में जो भी हमारा शेष बचा है, जो रिमेनिंग पावर बचा है, जो हमारा रिमेनिंग पावर बचा है, जो रिमेनिंग पावर बचा है उसको हम 4 से भाग देंगे। जब हम 4 से भाग देंगे तो उसमें कुछ शेष बचेगा, रिमाइंडर बचेगा, कुछ शेष बचेगा। अब हम क्या करेंगे, जो भी हमारा शेष बचेगा, जो हमारा शेष बचेगा, जो हमारा क्या बचेगा शेष, जो हमारा क्या बचेगा शेषफल, यानी कि रिमाइंडर बचेगा। ठीक है। रिमाइंडर बच गया। तो हम थर्ड स्टेप क्या करेंगे, थर्ड स्टेप में हम क्या करेंगे कि रिमाइंडर जो बचा है हमारा, जो रिमाइंडर बचा है उसमें हम 1 ऐड कर देंगे। क्या करेंगे 1 ऐड कर देंगे, 1 ऐड कर देंगे। और लास्ट के 4 स्टेप में क्या करेंगे हम, फोर्थ स्टेज में हम क्या करेंगे, फोर्थ स्टेप में हम करेंगे जो हम इसको ऐड करने के बाद जो भी बचेगा घात, जो भी घात बचेगा तो यूनिट प्लेस की वैल्यू के ऊपर हम क्या करेंगे इसी को पुट कर देंगे। ये जो बचेगा उसी को हम पुट कर देंगे, यानी कि रिमाइंडर प्लस 1। ऐसी चीज़ें बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट लग रही है तो हम इसको एग्जाम्पल के थ्रू आपको सॉल्व करके बताते हैं, बहुत ही आसान होगा। ठीक है। इसको क्या देते हैं, चलिए इसको सॉल्व करके देखते हैं जल्दी से, फटाफट इसको क्या करते हैं सॉल्व करते हैं। अभी आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है। क्योंकि रूल देख के आप लोग यार तो बहुत बड़ा है। ठीक है। अभी हम आपको चुटकियों में समझाएंगे और अभी आसानी से आप लोग सॉल्व करेंगे। कैसे, एक एग्जाम्पल आपको बताते हैं, बाद में इसको सॉल्व करवाएंगे। पहले एग्जाम्पल हम ले लेते हैं। जैसे मान लीजिए यहाँ पे 27 है, 27 के ऊपर कितनी घात हम लिखते हैं, कोई भी घात लिख दीजिए, आपका जो भी बना है आप लिख लो। ठीक है। हमने यहाँ पे क्या लिख दिया 25 लिख दिया। अब हमने क्या बोला था, पहला
पहला स्टेप हमने कहा था कि हम क्या करेंगे, 25 में से 1 को सब्सट्रैक्ट करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा 4। सबसे पहले हम इसमें से एक घात को घटा देंगे तो हो जाएगा 24 आ गया। दूसरे स्टेप में हमने क्या बोला था, सेकंड स्टेप में हमने कहा था कि जो भी हमारा शेष बचेगा, जो भी हमारा घटाने के बाद बचेगा, उसमें हम क्या करेंगे, 4 से भाग दे देंगे। 4 से भाग दे देंगे तो क्या हो जाएगा, 4 छक्के 24। कितना शेष बचा, 0। 4 छक्के 24 पूरा का पूरा कर दिया, कितना बचा, 0 बचा। यहाँ पे कितना बचा शेष, 0 बचा। 0 क्या है हमारा, रिमाइंडर है, यानी कि शेषफल है। अब हमने थर्ड स्टेप में आपको क्या कहा था, थर्ड स्टेप में हमने कहा था कि जो भी शेष आएगा उसमें हम 1 ऐड करेंगे। तो 0 में अगर हम 1 ऐड करेंगे तो क्या आ जाएगा, 1 आ जाएगा। यानी कि थर्ड स्टेप हमने क्या किया, 1 ऐड किया तो आंसर क्या आ गया, 1 आ गया। अब हम क्या करेंगे, फोर्थ स्टेप हमारे आंसर की बारी है। यहाँ पे क्या है, 27 है। 27 का लास्ट डिजिट कितना है, 7 है। यूनिट डिजिट कितना है, 7 है। तो यहाँ पे लिखेंगे 7 की पावर 1 क्या आ जाएगा, 7। आंसर कितना आ गया, 7। ठीक है, कितना आसानी से लग गया। समझ में आया क्या करना है, सबसे पहले जो भी घात दिया रहेगा उसमें से हम एक घटाएंगे। एक घटाने के बाद हम क्या करेंगे, उसमें 4 से भाग देंगे। 4 से भाग देने के बाद जो भी हमारा शेषफल बचता है उसमें हम 1 को ऐड कर देंगे। 1 ऐड करने के बाद हम यहाँ से यूनिट प्लेस की वैल्यू को उठाएंगे, उसके ऊपर उस घात को रखेंगे और हम आंसर निकाल लेंगे। क्लियर है। अब कुछ लोगों के दिमाग में आ रहा होगा कि हम यहाँ पे माइनस क्यों करते हैं, फिर माइनस करने 1 करने के बाद हम फिर 1 उसमें ऐड क्यों कर देते हैं। तो कभी कभी क्या होता है, ये वाली कंडीशन वहाँ पे आ जाती है, 0 वाली। जैसे अभी यहाँ पे अगर हम 24 लिख दें, क्या लिख दें, 24 लिख दें, और आप कहोगे कि घटाना नहीं है, डायरेक्टली 4 से भाग देते हैं। डायरेक्टली हम 4 से भाग दे देंगे तो 6 बार में कट जाएगा तो कितना आ जाएगा, 0। कितना आ जाएगा, 0 आ जाएगा। किसी भी संख्या के ऊपर अगर घात 0 है तो उसका मान क्या होता है, 1 होता है। तो क्या यहाँ पे 1 आएगा, नहीं आएगा। इसी चीज को बचाने के लिए हमने क्या किया, पहले इसको 1 सब्सट्रैक्ट करते हैं, फिर हम भाग देते हैं, फिर जो शेषफल बचता है उसमें हम 1 ऐड कर देते हैं। 1 ऐड करने के बाद हम इसी पावर को यहाँ पे सॉल्व कर देते हैं तो हमारा आंसर निकल जाता है। क्लियर है। अभी भी आपको डाउट है, यहाँ पे 24 लिख दिया हम, लास्ट में कितना है, 24 है। ठीक है, यानी कि ये 24 बार मल्टीप्लाई करना है। तो यहाँ पे हम बहुत लंबा हो जाएगा, हम एक डिजिट लेकर चलते हैं। मान लीजिए यहाँ पे 4 है, घात कितना है, 4 है। 4 है, अगर हम 4 में 4 से भाग देंगे कितना आ जाएगा, 4 में 4 से भाग देंगे कट जाएगा। शेषफल कितना बचा, 0। यानी कि 7 की पावर 0 का मान 1। क्या 7 के पहाड़ा में, 7 के टेबल में कहीं पे भी 1 आता है, 7 के टेबल में कहीं पे भी 1 आएगा। सबके साथ साथ 14 7 पैंसठ 28 70 सबसे बड़े 70 कहीं पे भी आया, नहीं आएगा। इसलिए हम क्या करते हैं, इसको इस प्रोसीजर को आप लोग फॉलो मत करिएगा। सबसे पहला काम, फटाफट हमारे साथ बोलिए, सबसे पहला काम 1 माइनस करेंगे, उसके बाद 4 से भाग देंगे। भाग देने के बाद जो शेषफल बचेगा उसमें हम क्या करेंगे, 1 ऐड कर देंगे। 1 ऐड करने के बाद यूनिट डिजिट वैल्यू होगी उसी के ऊपर रख देंगे और हमारा आंसर निकल जाएगा। क्लियर है, यहाँ तक चीज समझ में आ गई। बढ़ते हैं अपने सवाल की तरफ। जिनको समझ में आ गया हो वो लोग सवाल को फटाफट सॉल्व करिए। चलिए अब आप लोग हमारे साथ साथ सॉल्व करते हैं। ठीक है, देखते हैं कितने जल्दी हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ पे कितना दिया है, 1570। ठीक है, 1570 पे 67 पावर दिया हुआ है। ठीक है, सॉल्व करें। सबसे पहला स्टेप हमने क्या कहा था, सबसे पहले स्टेप हमने कहा था कि 67 में से 1 माइनस करेंगे, पावर में से 1 घटाएंगे। घटाएंगे तो यहाँ कितना हो जाएगा, 67 माइनस 1 इज इक्वल टू 66 हो गया। 66 में हम क्या करेंगे, 4 से हम डिवाइड करेंगे। जब हम 4 से डिवाइड करेंगे तो देखते हैं रिमाइंडर कितना बचता है। ठीक है, 4 से 1 कटेगा, 2 बचा 26, 4 6 24, कितना बचा रिमाइंडर, 2 बचा। रिमाइंडर कितना बचा, 2। अब इस 2 में हम क्या ऐड करना है, +1। इसमें हम +1 ऐड कर दिया तो कितना हो गया, 3। कितना हो गया, 3। यूनिट प्लेस की वैल्यू कितनी है, 0 है। 0 पे भाग कितना, 3। यानी कि 0 को कितनी बार, 0 0 0 0 कितनी बार मिलेगा, 0। ठीक है, अब हम आपको बताते हैं, ध्यान से देखिए। यहाँ पे क्या था, पहले ही 0 था, तो क्या हमें यहाँ पे सॉल्व करने की जरूरत थी, नहीं। हमने आपको पहले ही रूल बता दिया था कि किसी संख्या के अंत में 0 1 5 और 6 रहे तो हमें सॉल्व करने की कोई जरूरत नहीं है, वो संख्या वैसे ही आ जाती है। यहाँ पे 0 है तो आंसर से क्या हो जाएगा, 0 ही आ जाता है, हमें सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। लेकिन हमने इसको सॉल्व क्यों इसलिए किया ताकि आपको रूल याद हो जाए दूसरा वाला, कैसे हम इसको हल करके लाते हैं। क्लियर है। दूसरा वाला अगर हम देखें तो यहाँ पे क्या है, 1 है। क्या यहाँ पे भी सॉल्व करने की जरूरत है, यहाँ पे भी सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे क्या दिया हुआ है, 1 दिया हुआ है। और हमने आपको बताया है कि संख्या के लास्ट में 0 और 1 5 6 रहे तो वही संख्या हमारी क्या आ जाती है, वही संख्या आएगी। यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, 1 हो जाएगा। अब यहाँ पे हम लोग सॉल्व करेंगे। यहाँ पे लास्ट में क्या दिया हुआ है, 9 दिया हुआ है, 1449 है। ठीक है, 1449 है। अब इसमें हम सॉल्व करना है। सबसे पहला काम 1 माइनस करेंगे। 1 माइनस करेंगे, 132 माइनस 1 कितना हो जाएगा, 131। 131 डिवाइडेड बाई 4। भाग देके देखते हैं, 4 3 12। ठीक है, कितनी बार में गया, 3 बार में कटा, 3 बार में कटा, 3 बार में कटा। 1 रिमाइंडर बचा, 1 से भाग देंगे, सॉरी 11 बचा। तो 4 3 8, कितना बचा, 3। रिमाइंडर कितना बचा, 3। शेष बचा 3। 3 में हम क्या करेंगे, 1 ऐड कर देंगे, 3 और 1 4। यानी कि जो घात की वैल्यू आ रही है कितनी आ रही है, 4 आ रही है। लास्ट में कितना दिया हुआ है, 9। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, 9 पे 4 डिजिट।
ठीक है, और मल्टीप्लाई कर लेंगे। 9 9 81, 9 9 81, ठीक है। फिर 9 से मल्टीप्लाई करेंगे, 9 9 9 एकम 9, 9 एकम 9, फिर हम 9 से मल्टीप्लाई करेंगे, कितना हो जाएगा 1, हो जाएगा नहीं हो जाएगा, कितना हो जाएगा 1, यानी कि इसका आंसर क्या हो जाएगा 1 हो जाएगा। अब यहाँ से आप लोग एक चीज समझ लीजिए, अगर 9 किसी भी संख्या में दिया हुआ है, अगर किसी संख्या में 9 दिया हुआ है, ठीक है, 9 दिया हुआ है किसी संख्या में, किसी संख्या में 9 दिया हुआ है, और उस पर क्या रहे, घात अगर इवन नंबर रहे, घात क्या रहे, इवन नंबर रहे, घात क्या रहे, इवन नंबर रहे, घात क्या रहे, इवन नंबर रहे। अगर घात जो है हमारा, घात जो है हमारा इवन नंबर यानी कि सम है, क्या है, सम है, तो हमेशा क्या आएगा 1 आएगा, क्या आएगा 1 आएगा। अगर घात क्या है, सम है, तो हमेशा क्या आएगा 1 आएगा। अगर घात क्या है, ऑड है, अगर घात क्या है ऑड है, अगर घात क्या है ऑड है, तो क्या आएगा 9 ही आएगा। इस चीज को आप नोट करके लिख लीजिएगा। अगर किसी संख्या के अगर 9 कोई संख्या दिया हुआ है, किसी संख्या के अंत में 9 है और उसके ऊपर इवन नंबर का घात है, तो हमेशा क्या आएगा 1 आएगा, यूनिट डिजिट का वैल्यू। और अगर किसी संख्या के ऊपर और पावर डिजिट दिया हुआ है, तो हमेशा उसका मान क्या आएगा 9 आएगा। क्लियर है, क्लियर है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे हमने 19 दे दिया, यहाँ पे हमने 254 दे दिया, तो बताइए यहाँ पे 9 का मान कितना आने वाला है। पहले हम बेसिक सॉल्व करके देख लेते हैं। यहाँ से 1 कम करेंगे तो हो जाएगा 253, कितना हो जाएगा 253 में 4 से भाग देंगे, 4 6 24, एक बचा, 4 3 12, एक बचा, एक बचा, एक में एक ऐड कर देंगे, कितना हो जाएगा 2, 9 के ऊपर 2, घात बराबर क्या हो जाएगा इवन नंबर यानी कि 1 हो गया। और वैसे भी यहाँ पे क्या था, इवन नंबर था, वैसे भी हमारा मान क्या आ जाता 1। क्लियर है, समझ में आया, क्लियर है, समझ में आ रहा है चीजें। यहाँ पे इवन नंबर है तो मान कितना आ जाएगा 1 आ जाएगा। दोस्तों सभी चीजों को आप छोटे छोटे नोट्स बना कर रख रहिएगा, ठीक है। उम्मीद करते हैं आपको चीजों को सॉल्व करने में मजा आ रहा होगा। देखते हैं अगले क्वेश्चन हमारा क्या है। अगला हमारा है 3, लास्ट में क्या है हमारा 3 है, लास्ट में क्या है 3 है। पहले इसको रफ कर दें, आप लोग नोट करते जाइएगा जो भी हमारे रूल है। क्लियर है। अगला क्वेश्चन क्या है, लास्ट में कितना है हमारा 3 है, यानी कि 2113 की पावर 110 सॉल्व करना है। सॉल्व करना है, पढ़ते पढ़ते हम लोग क्या करेंगे, जो भी ट्रिक्स वगैरह निकलेंगे हम देखते चलेंगे लाइफ में, ठीक है। 3 है, मल्टीप्लाई करें, यहाँ पर पहले क्या करेंगे -1 करेंगे, -1 किए तो हो जाएगा 109, फिर 4 से हम भाग देंगे, 4 दूनी 8, 4 का मल्टीप्लाई अगर हम 2 बार करें तो 8 आएगा, रिमाइंडर 2 बचेगा, यहाँ पे बचा 2, तो 4 7 28, हासिल बचा 1 में हम 1 जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, 1 में 1 जोड़ेंगे तो हो जाएगा 2, कितना हो गया 2। अब यहाँ पे कितना है 3, 3 के ऊपर कितना घात 2 घात, आंसर कितना आ जाएगा 9, कितना आ गया 9, कितना आ गया 9 आ गया। क्लियर है, आंसर कितना आ जाएगा 9 हो जाएगा, यानी कि यूनिट प्लस की वैल्यू कितनी हो जाएगी 9 हो जाएगी। देखते हैं कि इसके यूनिट डिजिट का वैल्यू हमारा क्या आएगा, इसके यूनिट डिजिट का वैल्यू क्या आएगा, ठीक है। यहाँ पे देखते हैं क्या लिखा हुआ है, 5 लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है 5 लिखा हुआ है, यानी कि उसके यूनिट प्लस की वैल्यू क्या होगी हमेशा 5 ही होगी। पहला चीज हमें क्लियर हो गया, इसका क्या हो जाएगा 5 हो गया। यहाँ पे क्या दिया हुआ है 8 दिया हुआ है, 8 दिया हुआ है, तो हम 8 का यहाँ पे 64 है, 64 को पहले हम लोग सॉल्व करें जल्दी से, तो 64 में से पहले 1 ऐड सब्ट्रैक्ट करेंगे, हो जाएगा 63 डिवाइड बाय 4, ठीक है। 6 4 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 4 एकम 4 बचा 2, 4 5 20 बचा 3, तो 3 में फिर हमें क्या करेंगे ऐड कर देंगे, कितना हो जाएगा 4 हो जाएगा, तो 8 का हम 4 घात लिखेंगे, 8 पे 4 घात लिख दिए, 8 पे क्या लिखे 4 घात लिख दिए, 8 पे कितना लिख दिए 4 घात लिख दिए, 8 पे कितना लिखे 4 घात लिखे, 8 पे कितना घात 4 घात, 8 पे जब 4 घात हो गया मल्टीप्लाई कर दो, 8 6 64, लास्ट में कितना आया 4, फिर हम 8 से मल्टीप्लाई करेंगे, 8 से 32, लास्ट में कितना आया 2, फिर हम 8 से मल्टीप्लाई करेंगे, 8 दूनी 16, लास्ट में कितना आ गया 6, आंसर कितना हो जाएगा, यहाँ पे कितना आ गया 6 आ गया, यानी कि इसकी वैल्यू कितनी आ गई यूनिट प्लेस पे 6 आ गया, इसके यूनिट प्लेस का मान कितना आ गया 5 आ गया, यानी कि 5 इंटू 6 बराबर क्या हो जाएगा 30। मैंने आपको पहले ही बता दिया है, अगर किसी सीरीज में 5 इंटू 6 आएगा तो उसका मान क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा, तो इसके यूनिट प्लेस की वैल्यू कितनी हो जाएगी 0 हो जाएगी, कितनी हो जाएगी 0 हो जाएगी, इसका आंसर क्या हो जाएगा 0। क्लियर है, इसका आंसर क्या हो जाएगा 0। क्लियर है, समझ में आया। सबसे पहले हम क्या किए, यहाँ पे अगर हम ध्यान से देखें तो यूनिट प्लेस का वैल्यू 5 है, यहाँ से हमें यूनिट प्लेस का वैल्यू निकालना है, यूनिट प्लेस का वैल्यू हम निकाल लेते हैं, यूनिट प्लेस का वैल्यू हम निकाले तो यहाँ पे आया 6, दोनों का यूनिट वैल्यू हमको पता चल गया, यहाँ पे भी और यहाँ पे भी, दोनों का हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो वहाँ से हमें यूनिट प्लेस की वैल्यू निकल जाएगी इकाई के स्थान का, तो वहाँ से इकाई का स्थान का वैल्यू हमको मिला 30, तो 30 का क्या हो जाएगा 0, इसका आंसर क्या हो जाएगा 0। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, हमारा वो भी थोड़ा सा बड़ा है, ठीक है, इसको भी जल्दी सॉल्व करते हैं, सॉल्व करिए, ध्यान से देखते हैं। सबसे पहले हमने आपको क्या बताया हुआ है,
यहाँ पे कोई भी रूल हमको अप्लाई हुआ नहीं मिल रहा है कि जैसे 2 हो जाए 5 हो जाए, ऐसा कुछ चीज़ नहीं रहा है। हम डायरेक्टली इसको सॉल्व करते हैं। पहली चीज़ यहाँ पे 3 दिया हुआ है, यहाँ पे 16 दिया हुआ है, मल्टीप्लाई कर लें। ठीक है, तो हम पहले 16 का निकालें। 16 का अगर हम निकालेंगे तो हो जाएगा 1, यानी कि 15 डिवाइडेड बाई 4, 4 3 12, 12 3 15, 15 में एक जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, सॉरी 4 3 12, 12 3 3 में जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, 4 हो जाएगा। यानी कि 3 के ऊपर कितना, 4 इंटू 2 है, 2 दिया हुआ है, 2 के ऊपर में निकालना है तो 20 घात दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है 20, 20 में से 1 घटाएंगे तो हो जाएगा 19, 19 में से हम 4 का भाग देंगे, 4 3 12, 4 चौक को 16, 3 बचा, 3 में एक जोड़ेंगे तो हो जाएगा 4। यहाँ पे भी क्या हो जाएगा, 4 हो जाएगा, 2 पे कितना 4, यहाँ पे कितना दिया हुआ है 8 दिया हुआ है, 32 दिया हुआ है, तो 32 यानी कि 31 हो जाएगा। तो 4 5 20, 4 6 24, 4 7 28, 28 और 3 31, 3 में एक जोड़ देंगे, 3 में एक जोड़ देंगे तो हो जाएगा 4। ठीक है, तो 8 पे 4 हम लिख देंगे, 8 हो जाएगा 4। सबको हम सॉल्व कर लें, तो सबको सॉल्व करना है हमें। यहाँ पे 4, यहाँ पे 4, यहाँ पे भी 4। ठीक है, तो क्या हम 4 सबका कॉमन ले सकते हैं, सबका 4 अगर हम कॉमन ले लें, सबका अगर हम 4 कॉमन ले लेते हैं, यहाँ पे हो जाएगा 3 दूनी 6, 6 हो गया, 3 दूनी 6, 8 छके 48, लास्ट में कितना 8 आया, 8 की पावर 4, 8 की पावर 4 का मान कितना हो जाएगा, 8 की पावर 4 का मान कितना हो जाएगा, 8 इंटू 8, 8 इंटू 8 इंटू 8, ये हो जाएगा 64, ये हो जाएगा 64, 4 से 4 का मल्टीप्लाई हम करेंगे कितना हो जाएगा 6, इसका कितना हो जाएगा 6 हो जाएगा, इसका आंसर कितना होगा 6 हो जाएगा। क्लियर है, इसका आंसर कितना हो जाएगा 6 हो जाएगा। दोस्तों अगर हम 8 का टेबल अगर हम देखें ध्यान से, अगला सवाल हमारा ये है कि दिया है 1373 पर 36 माइनस 1442 पे 20। ठीक है, इसको कैसे सॉल्व करेंगे। यहाँ पे अगर हम ध्यान से देखें तो यहाँ पे क्या है, यूनिट डिजिट पे है 3, यहाँ पे क्या है 2 है, तो ये हमारा पहला वाला रूल सेटिस्फाइड नहीं कर रहा है, जैसे 0156 का रूल सेटिस्फाइड नहीं कर रहा है, तो इसको हम सॉल्व करना पड़ेगा। यहाँ पे हम देखें पहले क्या हुआ है 36 हुआ है, क्या है 36 है, 36 में से 1 माइनस करेंगे क्या हो जाएगा 35, 4 7 28, 4 बटे 32, 4 बटे 32, 32 में 3 जोड़ेंगे तो हो जाएगा 35, यानी 3 और 1 4 हो जाएगा। 3 पे कितना पावर जाएगा 4 माइनस 2 पे है तो 4 19 हो जाएगा, 19 में 4 से अगर हम डिवाइड करें, 19 में अगर हम 4 से डिवाइड करें, 19 में 4 से अगर हम डिवाइड करते हैं तो हो जाएगा 4 चौक को 16, 3 प्लस 1 करेंगे तो हो जाएगा 4, यहाँ पे हो जाएगा 2 पे 4 हो गया, 2 की पावर 4। इसको सॉल्व कर लेते हैं। 3 का पावर कितना दिया हुआ है 4 दिया हुआ है, 3 3 के 9, 3 3 के 9, 9 3 के 27 और 27, ये हमारा क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। ये चीज़ हमारी क्लियर हो गई। अगला हमारे पास है ये वाला सवाल है, ठीक है, इसको हम सॉल्व करेंगे। यहाँ पे कितना दिया हुआ है 8 दिया हुआ है, यहाँ पे कितना दिया हुआ है 100, इसको हम डिवाइड कर लेते हैं। पहले हम 100 में से 1 घटाएंगे तो जाएगा 99, 100 में से घटाएंगे क्या हो जाएगा 99, 4 से भाग देंगे 4 दूनी 8, 1 बचा, 4 ते 12, 4 चौक को 16, 3 बचा, 3 में 1 गिरेंगे कितना बचा 4, कितना बचा 4 बचा, कितना बचा 4 बचा। 8 की पावर कितना 4, 8 की पावर 4 प्लस यहाँ पे कितना दिया हुआ 7, इसको यहाँ पे करें तो 4 दूनी 8, क्लियर है, 4 दूनी 8, 3 बचा, 1 ऐड करेंगे तो हो जाएगा 4, तो 7 की पावर 4 यहाँ पे हो गया। हल कर लें, 8 अटे 64, 8 अटे 64 कितना होगा 64, तो यहाँ पे कितना बचेगा यूनिट डिजिट पे 4 बचेगा। दूसरे वाले को भी अगर हम देखें तो 4 बचेगा, यहाँ पे करेंगे कितना हो जाएगा 6, इसका मान कितना हो गया 6 प्लस, अब 7 काम करें 7 7 49, कितना बचा 9, पुनः 7 में 7 करेंगे तो कितना हो जाएगा 49, यानी कितना बचा 9। हमने 9 की बात बताया ही है, 9 पे अगर हमारा इवन नंबर आता है, 9 की पावर अगर हमारा इवन नंबर में है यानी कि 9 × 9 कितना हो जाएगा 1 आएगा। जब भी हमारा इवन में रहेगा मतलब सब में रहेगा तो कितना हो जाएगा 1 हो जाएगा, यहाँ कितना हो जाएगा 1 और ये दोनों कितना हो जाएंगे 7, ये हमारा क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। क्लियर है दोस्तों, वीडियो आपको कैसे लगी, अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।